ऑफिस में काम करते करते अचानक जम्हाई पर जम्हाई आ रही है। लगता है बॉस बोलेगा काम करो या सो जाओ। ये आलस और थकान आपके दिमाग में ऑक्सीजन की कमी से आती है। तो चलो 1 मिनट में एनर्जी बूस्ट करते हैं। सीधा बैठो, नाक से गहरी सांस लो और मुंह से जोर से छोड़ो। इसे 5 बार करो। देखो जम्हाई गायब और एनर्जी वापस आ गई। अब बॉस भी खुश और काम भी फास्ट। फिट बुद्धि, हेल्थ भी, फन भी।